मेरी जन्मभूमि गांव ही है। मैंने अपने बचपन में गांव का जीवन भरपूर जिया है। अब जब भी गांव में जाता हूं तो सभी पुरानी यादें ताज़ी हो जाती हैं। पहले क्या था और अब क्या है, इस गांव की कविता में प्रो ने यत्न किया है। कविता में गांव में प्रचलित शब्दों का प्रयोग किया गया। आशा है सभी श्रोता इनके अर्थों को निश्चित ही समझते होंगे। अब कविता मैं शुरू करता हूँ। शीर्षक है गांव। अरे गांव पहुँच कर बीता जीवन याद मुझे आ जाता है। गांव पहुँच कर बीता जीवन याद मुझे आ जाता है। आम छाम पुरवाई झोंका मुझको पुनः बुलाता है। पीपल पीपल बरगद बेल आंवला शोभित मंदिर प्रांगण में पेड़ नीम का लहराता था घर के बाहर आंगन में। कांधे पर रख हल बाबा का बैलों को संग ले जाना। अजूत प्रेम से खोइत स्वयं का नहीं जरा भी थक पाना। बाबा के हुक्के का गुड़ गुड़ स्वर सपनों में आता है। आम छाम पुरवाई झोंका मुझको पुनः बुलाता है। क्या होता था कि 4 कोस दूरी पर पड़ने पैदल दौड़ लगाते थे। ताजी रोटी माँ हाथों की नौनी रख कर खाते थे। हर मौसम में बिन नागा के कक्षा में हम जाते थे। और लौट समय से घर कामों में अपना हाथ बटाते थे। चलना रहट कोल्हू का चलना रहट कोल्हू का गुड़ भूल नहीं मन पाता है। आम छाम पुरवाई झोंका मुझको पुनः बुलाता है। अब देखिए, सीन देखिए आप कि बनी झोपड़ी मक्की खेत में और टांड पर चढ़ जाना। गुलेल गोफिया चला देख कर वो पंछी का उड़ जाना। सेंध कचरिया खिली फूट और होले चने मटर खाना। और भुने हुए भुट्टे के दाने बैठ टांड मिलकर खाना। सांटा देख मरकना नटिया रंबाता दिख जाता है। आम छाम पुरवाई झोंका मुझको पुनः बुलाता है। पीली मिट्टी गोबर के संग चौक लिपा है याद मुझे। और ओटे वाली शुद्ध रसोई चूल्हा लकड़ी याद मुझे। उपले लकड़ी चूल्हे में रख फूंक फूंकनी से देना। धुआं उठे गीली लकड़ी से माँ का आँख पोंछ लेना। और फूली रोटी निकली घई से मन भावों में खाता है। आम छाम पुरवाई झोंका मुझको पुनः बुलाता है। अब क्या होता है, जब मैं पहुंचता हूं तो क्या होता कि बदला बदला लगा सभी कुछ। बदला बदला लगा सभी कुछ मिला मेरा वो घर खोया। आधुनिकता ने नूतन सा बीज यहाँ आकर बोया। रखा पलैंडी पर पानी घट घर में कहीं भी दिखा नहीं। और चक्की जिसे पीसती माती और चकलाना दिखा कहीं। ऊखल मूसल छाज छुपे हैं कोई नजर न आता है। आम छाम पुरवाई झोंका मुझको पुनः बुलाता है। मेरी माँ की कली सुलगती बाबा का हुक्का रोया। मेरी माँ की कली सुलगती बाबा का हुक्का खोया। चिलम तमाकू शीरे वाला उपले हारे का रोया। उपला हारे का रोया। लघु बाल्टी पानी वाली ने जू चरखी कुआ गया। और विधि कुएं पर नहाने वाली लगता अब मैं भूल गया। किंतु मन में बिल्कुल पागल किंतु मन है बिल्कुल पागल बैठ कुएं पर नहाता है। आम छाम पुरवाई झोंका मुझको पुनः बुलाता है। आज खटव्वा लटका छीका नतना आदि छिटक गया।
सूत का तथा चरखा बिंदिया पूनी तकवा बिदक गया। छान फूस से बने उतारे ना चौपालों का चौसर, और हारा दूध पकाती हंडिया रखी दिखी ना गोबर। और हो सकता हो यही उन्नति, पर मन भावुक हो जाता है। आम चाम पुरवाई झोंका मुझको पुनः बुलाता है। और खलियानों में दाएं चलाती मिली नहीं बैलों की जोड़ी, गेहूं चने या मटर रात की बनी दिखी ना ढेरी थोड़ी। भूसे का बूंगा भी लेता अंतिम सांस स्वयं ही पाया। कुठला बोरा भरा नाज का कोटी संग खोया सा पाया। लेकिन गांवों के दगड़े में ढेर धूल का मिल जाता है। आम चाम पुरवाई जो का मुझको पुनः बुलाता है। और अंतिम छंद है इसका, और बछड़ा बछिया गाय का खूंटा और खोर भी खोई मिली। अरे बछड़ा बछिया गांव का खूंटा खोर भी खोई मुझे मिली। कटी थी कुट्टी जिस मशीन से एक कोने में सोई मिली। पुना टोकरा चारे वाला मैंने रूठा सा पाया। चाचा तो सब रिश्तों का मान भी खोया सा पाया। दादी वाला तिन्हे गांव में नहीं कहीं दिख पाता है। आम चाम पुरवाई झोंका मुझको पुनः बुलाता है। आम चाम पुरवाई झोंका मुझको पुनः बुलाता है। गांव पहुँच कर बीता जीवन याद मुझे आ जाता है। आम चाम पुरवाई झोंका मुझको पुनः बुलाता है। धन्यवाद।